हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो गाइस, जैसे कि आप देख रहे हैं मेरे आगे Redmi A3 है। एंड गाइस, इसके प्रॉब्लम में आया है गाइस, इसका स्पीकर का प्रॉब्लम है गाइस। ये इसका स्पीकर जो है थोड़ा सा शोर साउंड हो गया है और मैं इसका सॉल्यूशन बता रहा हूँ गाइस। बहुत ही इजी सॉल्यूशन है इसका, आपको मैं बता दे रहा हूँ कि इसका सॉल्यूशन क्या है। तो गाइस, इसका जो नीचे का सेक्शन आप देख रहे हो यहाँ पे, तो यहाँ पे गाइस, यहाँ पे बहुत ज़्यादा डस्ट हो जाता है। एंड गाइस, इसका एयर स्पीकर का भी प्रॉब्लम होगा। तो गाइस, यहाँ पे आपको डस्ट को साफ़ करना है, अच्छी तरीके से रफ करना है। तो गाइस, इससे आपकी एयर स्पीकर की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। एंड गाइस, इसका स्पीकर की प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए गाइस, इसके स्पीकर की प्रॉब्लम का भी इसका सेम सोल्यूशन है। इसको आपको डस्ट साफ क्लीन करना है, इसका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। आप ट्राई करके देखो, झाड़ना है कम से कम 10 से 15 मिनट तक। थैंक यू गाइस, वीडियो सब्सक्राइब करना चैनल को। थैंक यू।